आजकल खांसी बहुत हो रही है लोगों को एंड क्या हो रहा है कि कॉफ है, दवाइयाँ लेने के बाद भी ठीक नहीं हो रहा है और वो बढ़े जा रहा है एंड एवरीबडी इज़ कंसर्न कि ऐसा तो नहीं है कि हम सोच रहे हैं कि नॉर्मल एलर्जिक कॉफ है और वो टीबी है, ट्यूबरक्लोसिस तो नहीं हो गया है, जिसको हिंदी में हम क्षय रोग भी कहते हैं। तो किस तरीके से पता लगाएंगे कि खांसी जो हो रही है वो टीबी की खांसी है या एक एलर्जिक कॉफ है? तो सबसे इम्पॉर्टेंट तो ये है कि जो एलर्जी कॉफ है ज़्यादातर ड्राई होती है, उसमें बलगम की जो प्रोडक्शन है जिसको हम स्पूटम प्रोडक्शन कहते हैं वो नहीं होती है ज़्यादातर। वो इरिटेशन करती रहेगी एंड यू विल फील लाइक कि आपको बहुत बार खांसना है बट निकलेगा कुछ नहीं। और जो टीबी की खांसी होती है उसमें बलगम बहुत भारी मात्रा में निकलता है, आप नहीं चाहते तो भी निकलता है। सो फर्स्ट इज बलगम प्रोडक्शन विच इज़ एम्पल इन क्वांटिटी। सेकंड, आपका वेट लॉस हो रहा है या नहीं। अब लॉट ऑफ पीपल विल से कि वी आर ऑलवेज ऑन डाइटिंग, सो वी डोंट नो इफ इट इज़ बिकॉज ऑफ द डाइटिंग और बिकॉज ऑफ ट्यूबरक्लोसिस। तो आपका वेट लॉस के साथ वीकनेस, आपका भूख का कम होना या बिल्कुल ख़त्म हो जाना, और रात के समय इवनिंग में बुखार जैसी फीलिंग रहना या चढ़ना, बहुत ज़्यादा बुखार नहीं होना पर हल्का सा बुखार जैसी फीलिंग होना, और शाम को लगना कि मैं बहुत थक गई हूँ या थक गया हूँ, और दिन में नॉर्मल रहना। ये अगर सिम्टम्स आपके सारे हैं देन यू शुड थिंक अबाउट ट्यूबरक्लोसिस। अभी ट्यूबरक्लोसिस सिर्फ फेफड़ों का तो होता नहीं है, लिम्फ नोड्स का भी होता है। तो किस तरीके से पता चलेगा कि सिम्टम्स आपके जो हैं वो ट्यूबरक्लोसिस के हैं या नहीं हैं? अगर फेफड़ों में है तो सबसे पहले बलगम, खांसी, लॉस ऑफ एपेटाइट, वेट लॉस, फीवर, ठीक है। अगर लिम्फ नोड्स जो यहाँ के जो हमारे लिम्फ होते हैं उसमें लम्प्स बन जाते हैं, स्वेलिंग आ जाती है, तो उसकी डायग्नोसिस अलग तरीके से बनती है। आंतों में भी टीबी हो सकती है, अगर इम्यूनिटी कम थी तो आंतों में भी टीबी हो सकती है, तो उसको हम टीबी इंटेस्टीन कहते हैं। अगर कोई फीमेल है जो कंसीव नहीं कर पा रही हैं तो प्राइमरी इनफर्टिलिटी के कॉज को जानने के लिए हम टीबी की डायग्नोसिस उसमें भी एक्सक्लूड करने की कोशिश करते हैं। अब इस सब में पैथोलॉजी लैब का क्या काम है? पैथोलॉजी लैब फर्स्ट ऑफ ऑल लंग से स्टार्ट करते हैं। अगर फेफड़ों का टीबी है तो सबसे पहले तो बलगम की जांच होनी चाहिए। अब बलगम की जांच के लिए बहुत ही इजी तरीका है, आप एक स्टेराइल कंटेनर में आपको बलगम के लिए दिया जाएगा वो कंटेनर, उसमें आप बलगम करके हमें प्रोड्यूस करके दे देंगे एंड वील सी, उसमें AFB स्टेनिंग करके हम देखेंगे। AFB मतलब एसिड फेस्ट बैसिलाई। अगर वो पॉजिटिव है इसका मतलब टीबी का बैक्टीरिया आपके अंदर है और स्पूटम में आ रहा है, इसका मतलब 100% चांस है कि टीबी है, ठीक है, नहीं तो वो स्पूटम में नहीं आएगा। और ये नहीं होता है कि पुराना टीबी था, 5-6 साल पुराना टीबी था तो अभी तक स्पूटम में आता रहेगा। स्पूटम में टीबी का मतलब यही है कि आपका टीबी एक्टिव है, ठीक है। उसके अलावा आप चेस्ट एक्सरे करवाएंगे। अब चेस्ट एक्सरे में क्या होगा, कैविटीज़ जैसे छोटे छोटे छेद जैसे बनेंगे, कुछ जैसे किसी ने कुछ खाया हुआ है तो मॉथ ईटन टाइप की एक पिक्चर आएगी उसमें। अगर लिम्फ नोड्स में टीबी है इस एरिया में या इस एरिया में कहीं स्वेलिंग है तो उसमें हम बाय FNAC करते हैं। स्मॉल सिरिंज को उस लिम्फ नोड में डालकर खींचा जाता है, उसमें या तो पस आएगा, ब्लड आएगा, जो भी आएगा उसको फिर माइक्रोस्कोपिकली हम देखते हैं और इस प्रोसीजर को कहते हैं FNAC। टीबी इंटेस्टीन में होगा, अगर आंतों में होगा तो उसका एक ही तरीका है कि इंटेस्टीन के उस टुकड़े को निकाला जाएगा सर्जरी के दौरान और उसको फिर हम बायोप्सी में देखेंगे, माइक्रोस्कोपिकली उसको ये देखा जाएगा कि उसमें टीबी की पिक्चर दिख रही है या नहीं। और अगर वो टीबी फेलोपियन ट्यूब में है, यूट्रस में है, जिसकी वजह से बच्चा ठहर नहीं पा रहा है, तो उसके लिए हमें उसमें फिर डायलिटेशन एंड क्यूरेटाज करते हैं गायनेकोलॉजिस्ट, और वो टिश्यू निकाल के फिर हम उसमें टीबी की जांच करते हैं बायोप्सी के द्वारा। और जीन एक्सपर्ट एक टेस्ट होता है जिसमें एग्जैक्ट ये पता चल जाता है कि टीबी है या नहीं है। तो हर लोकेशन पे टीबी अलग अलग सिम्टम्स दे रहा है और मैनिफेस्टेशंस दे रहा है, बट जांच भी डिफरेंट इसलिए ही हैं। सबसे कॉमन फेफड़ों का टीबी है इंडिया में और लिम्फ नोड्स का टीबी है, तो उसका ज़रूर, और सबसे इजी डायग्नोसिस भी इन दोनों का ही है। बाकी की डायग्नोसिस में टाइम लगता है, सर्जरी है लगती है जिससे वो टिश्यू निकाला जाता है, बट अगर बलगम बन रहा है बहुत और एलर्जिक कॉफ की तरह उसको अभी तक ट्रीट कर रहे हैं तो एक्सरे क्लियर है तो भी अपनी बलगम की जांच आप करवाएं ज़रूर। और बलगम की जांच फॉर टीबी
तो ZN स्टेनिंग या फिर एसिड फास्ट बैसिलाई फॉर स्पूटम करके आती है ये। इट्स नॉट एक्सपेंसिव एंड उससे कन्फर्मेटरी, एक तरीके से कन्फर्मेटरी है। अगर रूरल एरियाज़ में चले जाएं जहाँ पे महंगे टेस्ट हो ही नहीं सकते हैं, वहाँ पे तो AFB स्क्रीनिंग ही होती है। बट इसमें बस एक कंडीशन है कि AFB जब आप करवाएं, स्पूटम आप जब दें तो लगातार 3 दिन दीजिए। 3 दिन में तीनों दिन नेगेटिव आना चाहिए। अगर मान लीजिए 3 में से 2 भी नेगेटिव है और 1 पॉजिटिव है तो हम TB कंसिडर करेंगे। फिर वो TB रिपोर्ट हो जाएगा। बेहतर है कि आप 3 बार दीजिए कंसेक्यूटिवली, तीनों बार नेगेटिव मतलब TB इज नेगेटिव। So this is how we diagnose between an allergic cough and one cough because of tuberculosis.